रेड कलर की साड़ी पे पिंक कलर का ब्लाउज थोड़ी कोई पहनता भी है। और ये है हमारी कॉलोनी की मिसेस हाई फाई, यानी कि मिसेस स्मार्ट। स्मार्ट ईटिंग, स्मार्ट लिविंग, स्मार्ट शॉपिंग। पर इस बार कर दी ना इन्होंने गलती। पूछो कैसे? नया वाटर हीटर खरीद के। सोलर है, स्मार्ट। हाँ पर जब इनकी स्मार्टनेस पर बादल छा जाएंगे और इतना लंबा बिल आएगा तब पता चलेगा। हे, स्मार्ट सोचने से खुशियों पर कभी बादल नहीं छा सकते। लॉन्ग लाइफ, सुंदर बनावट, कॉस्ट इफेक्टिव और सबसे बड़ी बात, हर मौसम में दे गर्म पानी। इसलिए तो कहती हूँ हर घर के लिए रेड सोलर वाटर हीटर है स्मार्ट चॉइस।